हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। मैं विवेक आप लोगों के लिए लेके आया हूँ आज यूपी ट्रिपल एससी की जो टाइपिंग टेस्ट हो रहा है उससे संबंधित बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी। आज की वीडियो में हम जानेंगे कि यूपी ट्रिपल एससी की जो टाइपिंग टेस्ट है इसमें बच्चे बहुत ज़्यादा फेल हो रहे हैं, किस वजह से फेल हो रहे हैं, मैटर टफ आ रहा है या फिर उनकी जो डर है दिमाग का वो ज़्यादा उन पे हावी हो रहा है। मैटर को तो देखो मैं नहीं कह सकता कि मैटर टफ है, क्योंकि मैं खुद ये टाइपिंग टेस्ट दे के आया हूँ 29 जून को, तो इसलिए मैं मैटर को नहीं कह सकता इस बारे में कि मैटर टफ है। इसीलिए मैं यही कहूँगा कि बच्चों पे जो है टाइपिंग का डर हावी हो रहा है, इस वजह से वो फेल हो रहे हैं। मैं अपनी बात करूँ तो मैं टीचिंग भी करता हूँ और मैंने काफ़ी एग्ज़ाम क्वालिफाई किए हुए हैं। कट ऑफ के बारे में भी हम डिस्कस करेंगे आखिरी में। तो सबसे पहले हम टाइपिंग से संबंधित कुछ चीज़ें देखते हैं। तो सबसे पहले आपको एक बात दिमाग में रखनी है, जैसे मैं बार बार बोलता हूँ आपसे कि परीक्षा से डरना नहीं है, ठीक है। मैं अपने ऑफलाइन कोचिंग के स्टूडेंट से भी यही बोलता हूँ कि परीक्षा से बिल्कुल भी डरो मत। परीक्षा ही तो है, कोई पुरानी हवेली की चुड़ैल तो है नहीं जो डरा जाए उससे, ठीक है। एक आएगी, दूसरी आएगी, तीसरी आएगी, ऐसे तो आती रहती हैं परीक्षाएं तो, लेकिन परीक्षा से कभी भी डरना नहीं होता। कहीं ना कहीं जब किस्मत में होगा तब सिलेक्शन हो जाएगा। फ्री माइंड होकर टाइपिंग दें, अच्छे से प्रैक्टिस करें, 5-5, 6-6 घंटे प्रैक्टिस करनी पड़ेगी स्टार्टिंग के दिनों में। अगर आपके पास अभी समय है 20 से 25 दिन का, तो आप कम से कम 5 से 6 घंटे टाइपिंग ज़रूर करें। अब आज की वीडियो में हम क्या क्या डिस्कस करेंगे ये मैं जान लेता हूँ कि सबसे पहले जो हमारी डिस्कस करना है वो अभ्यर्थियों की उपस्थिति डिस्कस करनी है। ये सबसे महत्वपूर्ण पॉइंट है कि अभ्यर्थी कितने प्रेजेंट हो रहे हैं एग्जामिनेशन हॉल में। उसके बाद हम टंकन परीक्षा यानी कि टाइपिंग टेस्ट में कितने बच्चे पास हो रहे हैं। उसके बाद जो इम्पोर्टेंट फैक्टर अफेक्ट करने वाला है हमारी फाइनल कट ऑफ को, वो ये वाला होगा कि अभ्यर्थियों का अन्य परीक्षाओं में जो चयन हुआ है वो कितने अभ्यर्थी होंगे। और अभ्यर्थियों की दस्तावेज परीक्षण में औसतन उत्तीर्ण, देखो मैं अभी क्योंकि ये बाद का प्रोसेस है तो मैंने इसलिए औसत उत्तीर्ण होने की संख्या का अजम्पशन लिया है, यहाँ पे कोई फिक्स नहीं कह रहा हूँ मैं से। स्टेप बाय स्टेप हम हर चीज़ को समझेंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं अभ्यर्थियों की उपस्थिति को लेकर। तो दोस्तों आप जानते होंगे कि विभाग द्वारा कितने बच्चे पास हुए हैं परीक्षा में, 14,000 के लगभग। 14,000 ही आंकड़ा लेके चलते हैं हम, जो फिक्स हमारा आसानी होगी हमें कैलकुलेट करने में। अब 14,000 बच्चे परीक्षा में पास हुए हैं। ऐसी कोई परीक्षा नहीं होती है जिसमें 14,000 बच्चे अगर पास हुए हैं वो सारे के सारे ही अगले स्टेप पे जाएं, क्योंकि बहुत सारे फैक्टर अफेक्ट करते हैं। कोविड का फैक्टर अब तो सबसे बड़ा चल रहा है। अब 14,000 बच्चों में जैसे मैं 29 जून को अपनी टाइपिंग दी थी, 29 जून को टाइपिंग दी थी मैंने। 29 जून से आज कितनी हो गई है, वैसे तो टाइपिंग 23 जून से चल रही है, 23 जून से आज 5-6 जुलाई हो गई है, तो काफ़ी दिन हो गए। 23-7-30 लगभग 13-14 दिन टाइपिंग चलते चलते हो गए हैं। इसमें ऑलमोस्ट पता चल रहा है कि जो 60 से 70% बच्चे हैं वो यहाँ पे टाइपिंग देने के लिए आ रहे हैं। अब 60 से 70% अगर हम बात करें 14,000 का, अब 60 से 70% का हम एक औसत ले लेते हैं 65%। 14,000 का 65% कितना आएगा, जीरो कट जाएंगी, 14 पंजे 70, 14 चिक 84 और 7 91, तो लगभग 9100 कैंडिडेट ऐसे हैं जो परीक्षा में उपस्थित होंगे। ये देखो लगभग है, ये बढ़ भी सकते हैं और घट भी सकते हैं। आने वाले टाइम में क्या पता बच्चे बढ़ जाएं, हो सकता है घट जाएं, तो हम 9100 ही मान के चलते हैं। 9100 में चलो हम एक फिक्स आंकड़ा ले लेते हैं 9,000 का। तो ये 9,000 बच्चे ऐसे होंगे जो परीक्षा देने के लिए आएंगे ही आएंगे आपकी, ठीक है। उसके बाद हम बात करते हैं नेक्स्ट स्टेप पे। तो आपको सबसे पहले उपस्थिति के बारे में पता चल गया होगा, लगभग कितनी रहेगी वो, 9,000 के आसपास। अब बात करते हैं अभ्यर्थियों का टंकन परीक्षा में उत्तीर्ण प्रतिशत। सबसे पहले तो ये उत्तीर्ण प्रतिशत कम ज़्यादा क्यों हो रहा है, देखो सबसे पहले अगर हम बात करें मैटर की, तो मैटर टफ नहीं है। आप मैटर को टफ नहीं कह सकते। मैटर जो आ रहा है आपका मॉडरेट और इजी आ रहा है। इंग्लिश का मॉडरेट है और हिंदी का जो है वो इजी है, ठीक है। हिंदी में कोई भी स्पेशल कैरेक्टर यूज़ नहीं हो रहा है, कोई भी स्पेशल वर्ड आपको अलग से कुछ बहुत बड़े बड़े वर्ड नहीं आ रहे हैं। हार्डली आपका जो हिंदी का वर्ड आ रहा है वो 3 से 4 या औसतन 5, बस इतने लेटर का एक शब्द आ रहा है, तो आप आसानी से
शब्दों को तो नहीं कह सकते कि टफ हैं। हम इंग्लिश की अगर हम बात करें, इंग्लिश में आपके कुछ वर्ड हैं जो 8 से 10, जैसे मेरे ही, मैं अपने 1-2 वर्ड मेरे याद हैं, हेल्थ केयर, फिजियोलॉजी, इस तरह के कुछ वर्ड थे जो मेरी टाइपिंग में आए थे। हेल्थ केयर से संबंधित मेरा टॉपिक था इंग्लिश का, और जो हिंदी का था वो कोरोना से संबंधित था। कोरोना तो फेमस हो रहा है, कोरोना से हर शिफ्ट में एक टॉपिक या तो हिंदी का या इंग्लिश का आता ही आता है, तो कोरोना पे विशेष ध्यान रखना। और मैं बताऊं तो कोरोना पे जो मेरा टॉपिक आया था वो एग्जैक्टली आया था जो मैंने शायद टाइपिंग वाला पे कोरोना का ही पैसेज पूरा का पूरा टाइप किया था 2 से 3 बार, तो उसमें कुछ वर्ड चेंज थे, बाकी लगभग मेरा जो पैसेज था वो बिल्कुल जो मैंने अपनी टाइपिंग में किया था कोरोना का, वही पैसेज मेरे सामने टाइपिंग टेस्ट के दौरान आया था, इसलिए मुझे वो बहुत आसान लगा। मैंने बहुत जल्दी से कर दी थी। घर पे जो मेरी स्पीड आ रही थी हिंदी की वो 26 से 28 के बीच आ रही थी। कभी कभी जो पुराना पैसेज जैसे बार बार कर लेते हैं तो उसमें 32 पे भी मैं गया था। अब क्योंकि ये पैसेज जो मेरे सामने आया ये ऑलरेडी मैं कर चुका था, तो इसलिए मेरी जो स्पीड आई हिंदी की वो 31 वर्ड पर मिनट आई। ठीक है, तो आराम से मेरा क्वालिफाई हो गया। मैंने बिल्कुल भी जल्दबाजी नहीं की थी, इस बात का विशेष ध्यान रखना। जल्दबाजी करोगे तो लगभग शायद फेल होने के चांसेस ज़्यादा रहेंगे। अब बात करें बच्चों में, जो फेल होने का जो सबसे बड़ा कारण बन रहा है वो ये बन रहा है कि वो डर, एक बहुत बड़ा वर्ड, छोटा वर्ड है लेकिन असर बहुत बड़ा है। डर का असर सबसे ज़्यादा हो रहा है बच्चों पे। मेरे पड़ोस में ही 2 बच्चे फेल हो गए थे इंग्लिश की टाइपिंग में, एक की 17 वर्ड आई थी और शायद एक की 21 वर्ड आई थी। दोनों पड़ोसी थे मेरे, दोनों के दोनों फेल हो गए थे टाइपिंग टेस्ट में। तो क्यों हुए थे? क्योंकि उनके जो, मैं देख रहा था जैसे टाइपिंग शुरू हुई थी तो मैंने इधर उधर देखा था, हालांकि देखना नहीं चाहिए लेकिन देख रहा था, फिर भी नज़र चली जाती है। तो उनके हाथ ही कीबोर्ड पे सेट नहीं हो रहे थे। क्यों? क्योंकि घर पे भले ही कितनी प्रैक्टिस की हो लेकिन एग्जामिनेशन हॉल का डर, और वो भी 5 मिनट की हार जीत। ये 5 मिनट की हार जीत बहुत बड़ी चीज़ होती है, सब कुछ इसी में करना होता है, दूसरा चांस नहीं होता। हम एग्ज़ाम देने जाते हैं वहाँ भी डर होता है, लेकिन वहाँ 2 घंटे का एग्ज़ाम है। 2 घंटे में हम 5-10 मिनट अगर डर को अपना हैंडल कर लेंगे तो बाकी 1 घंटा 50 मिनट, 1 घंटा 55 मिनट हमारे बच जाते हैं। लेकिन यहाँ तो सब कुछ जो भी होना था वो इसी 5 मिनट में होना था। तो इसलिए सबसे पहले आप अपने डर को कंट्रोल करोगे। डर को कंट्रोल कैसे करोगे, मैं कुछ टिप्स देना चाहूँगा जो मैंने फॉलो की थी। सबसे पहली टिप्स, जब तक कि आपका पैसेज लॉगिन ना हो जाए या फिर आपको प्रैक्टिस करने के लिए ना कहा जाए, आप अपनी स्क्रीन को देखो ही मत। अपनी स्क्रीन को मत देखना। कीबोर्ड देख सकते हो आप, कीबोर्ड के बटन एनालाइज कर सकते हो कैसा कीबोर्ड है कैसा नहीं है, लेकिन कंप्यूटर स्क्रीन को बिल्कुल मत देखना। कंप्यूटर स्क्रीन को जब तक कि आपको प्रैक्टिस के लिए ना बोला जाए या फिर आपका पैसेज ना खुल जाए तब तक आप कंप्यूटर स्क्रीन को बिल्कुल मत देखना। दूसरी चीज़, टाइपिंग शुरू करने के बाद सीधा अपने उंगलियां मत चलाओ। सबसे पहले सेट करो फिंगर्स। इंग्लिश की है तो AHDF और आपका JKL कॉलम पे, और अगर हिंदी है तो वही G और F, उस पे K पे पहुंच जाती है वो। ठीक है, सबसे पहले 30 सेकंड आराम से लो, आपका टाइम कहीं नहीं जाएगा जब तक कि आप कोई की प्रेस नहीं करोगे। 30 सेकंड 40, और इस 30-40 सेकंड में मैंने क्या किया वो मैं आपको बताता हूँ। अपनी फिंगर सेट करने के बहाने मैंने पूरा का पूरा पैसेज जो मेरी स्क्रीन के सामने आया हुआ था वो एक बार ओवरव्यू कर लिया था, क्योंकि मुझे पता चल गया था तब तक कि इसमें कौन सा वर्ड टफ है, कहाँ मुझे रुकना है, कहाँ मुझे नहीं रुकना है। ये पूरी की पूरी चीज़ें मैंने एनालाइज कर ली थी अपने पैसेज में। तो इसलिए ये 30 से 40 सेकंड आपको बहुत हेल्प करने वाले हैं आपकी टाइपिंग परीक्षा में। उसके बाद क्या करना है, आराम आराम से पहली 1 मिनट आपको बहुत आराम से टाइपिंग करनी है, जिसमें चाहे आपकी स्पीड, अगर आप इंग्लिश में लिख रहे हो तो 20 भी क्यों ना रहे कोई दिक्कत नहीं है, 20-25 भी रह जाए कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आपका फर्स्ट मिनट बिल्कुल आराम से और एक भी वर्ड गलत नहीं होना चाहिए। तो ये रामबाण है, मैं बता रहा हूँ कि अगर 1 मिनट प्रेशर हैंडल आपने कर लिया तो बाकी के 4 मिनट आप 40 की स्पीड 4 मिनट में निकाल दोगे, ये मेरी गारंटी है।
क्योंकि जो पहली मिनट होती है उसमें हमारी उंगली काँप रही होती है, हाथ काँप रहे होते हैं, कानों में टाइपिंग के कीबोर्ड की आवाज़ जा रही होती है की दबने की। तो ये सब चीज़ें हैंडल हम उस 1 मिनट में कर लेते हैं। उसके बाद हमारा कीबोर्ड पे हाथ अपने आप सेट हो जाता है, तो हमें इतनी ज़्यादा दिक्कत नहीं होती है। तो एक तो डर को हैंडल करना है, सबसे पहले हाथों को हैंडल करना है, अपनी स्क्रीन को मत देखना है। देखो ये मैंने किया था, आप लोग देख लेना एक बार ट्राई करके, क्योंकि ऐसा तो है नहीं कि एकदम से स्क्रीन को ही देखना है और कुछ करना ही नहीं है। आसपास बैठे हो, बात करो उनसे आराम से, बिल्कुल नॉर्मल माइंड से टीचर से बात करो। मैंने तो ऐसे किया कि बच्चे बैठे थे उनसे बात किया, टीचर से बात की, इस सब कुछ करते करते फिर टाइम हो गया। उसके बाद मैंने पैसेज पढ़ा, 30 से 40 सेकंड में अपनी उंगलियों को वैसे ही हिलाता रहा था। मैं अपनी रियलिटी बता रहा हूँ कि मैं सेट करने के बहाने से कभी इधर रख देता, कभी उधर। तो जो कोऑर्डिनेटर था वो भी ये लग रहा था कि अभी सेट नहीं हुई है उंगली, क्योंकि मेरे बिल्कुल सामने ही खड़ा था वो। तो मैं बहुत देर में मैंने सेट करा, लेकिन मेरी नज़रें पैसेज पे थी, मैं की देख ही नहीं रहा था, क्योंकि मुझे उंगली सेट नहीं करनी थी, मुझे पैसेज पढ़ना था। मेरा मेन मोटिव जो अपनी उंगलियों को उसे दिखाने का था वो मेरा पैसेज पे ध्यान था सारा का सारा। की तो मैं देख ही नहीं रहा था कि मुझे कहाँ सेट करनी, की तो वो 2 सेकंड में सेट हो जाएगी, उस चीज़ से आप चिंता मत करना। तो ये था, इसी वजह से उत्तीर्ण प्रतिशत जो है वो कम जा रहा है, 40%, 45। मैटर बहुत आसान है, बिल्कुल भी मत घबराना, बिल्कुल भी मत घबराना, बार बार कहूँगा। कोई इतना बड़ा मैटर नहीं आ रहा है, छोटे छोटे शब्द आ रहे हैं। इंग्लिश में कह सकते हो कि 8-10 लेटर का, तो अगर इंग्लिश की टाइपिंग की है तो आसानी से हो जाएगी। उसके बाद तीसरा जो फैक्टर है, मोस्ट इम्पोर्टेंट फैक्टर, परीक्षाओं, अन्य परीक्षाओं में चयन। देखो मैं बता दूं, मेरी शिफ्ट में मेरे रूम में 10 बच्चे थे। 10 बच्चे में से 8 बच्चे पास हो गए। 8 पास नहीं कह सकते हम, क्योंकि मेरे पड़ोस के 2 बच्चे फेल हुए थे, जिनका मुझे कन्फर्म है। 8 में से 2 बच्चे और 1-2 और होंगे, हो सकता है। तो वही मैं, फेल का जो परसेंट है 40% है, उसे तो हमने पहली वीडियो में डिस्कस कर लिया है। 60% बच्चे क्वालिफाई हो रहे हैं, वो कितने में से? 9000 में से। अब 9000 का अगर हम 60% निकालेंगे तो कितना आएगा? 5400। तो 5400 बच्चे लगभग टाइपिंग क्वालिफाई करेंगे। ठीक है, आपको बिल्कुल दिमाग में रखना है, इतने बच्चे कम से कम, ये प्लस भी हो सकते हैं, माइनस भी हो सकते हैं। तो ये बात आपको दिमाग में रखनी है। 5400 के 6000 भी हो सकते हैं, 5000 भी हो सकते हैं, क्योंकि आने वाले मैटर क्या पता टफ आ जाएं। जैसे सुनने में आ रहा है जुलाई के 1-2 दिन पहले नंबर भी आए हैं, स्पेशल करेक्टर साइन भी आए हैं, तो इन चीज़ों का भी विशेष ध्यान रहता है। अब मैं क्या कह रहा हूँ, अन्य परीक्षाओं में अभ्यर्थियों का चयन कैसे? दोस्तों 2018-19 में ये वैकेंसी आई थी, ठीक है। और मैं ये नहीं कहूँगा कि इतने बच्चे सेलेक्ट हुए कितने नहीं, लेकिन जब मैं परीक्षा देने, उस टाइपिंग देने गया था, उस टाइम मुझे लगभग 8 से 10 बच्चे ऐसे मिले थे जो 2016-17 वाली जो जूनियर असिस्टेंट है उसमें सेलेक्ट थे। अब वो बेचारे क्योंकि बेरोजगारी का झेल रहे थे, तो दोनों चीज़ें देनी पड़ी उन्हें। वो वाला एग्ज़ाम भी दे रखा है उन्होंने, ये वाला भी। अगर उसका रिजल्ट पहले आ जाता है तो ऐसे जितनी भी वो वैकेंसी हैं, मुझे एग्जैक्ट नहीं पता है कितनी वैकेंसी हैं, वो बच्चे इसमें से छट जाएंगे। दूसरा, कुछ बच्चे ऐसे थे जो यूपी पुलिस कांस्टेबल का पेपर पास करके ड्यूटी कर रहे थे। अब क्या होता है, वो ड्यूटी तो करते हैं, टाइपिंग देने भी आ गए छुट्टी लेके, क्योंकि 1 दिन का काम था, ठीक है ना। कांस्टेबल में क्या होता है, देखो वो भी 2000 ग्रेड पे और ये भी 2000 ग्रेड पे। तो क्या होता है, ऐसे में जो विभाग है वो एनओसी देने से कभी कभी कतराता है, क्योंकि आप सेम ग्रेड पे दूसरी ड्यूटी को ज्वाइन नहीं कर सकते। और उसमें भी आपने उन्हें कोई इन्फॉर्मेशन नहीं दी है कि हम टाइपिंग करने जा रहे हैं, हम परीक्षा देने। क्योंकि वो खुद मुझसे, एक बच्चे ने बताया था कि सर मैंने अभी बताया नहीं है विभाग में कि मेरी परीक्षा पास हो गई है, मैं केवल 1 दिन की छुट्टी लेके आया हूँ और मैं टाइपिंग देने के लिए यहाँ पे आ गया हूँ। तो जब वो फाइनल में अपनी एनओसी लेने की कोशिश करेंगे तो हो सकता है उनके साथ भी गंभीर परिणाम हो जाएं। मैं नहीं चाहता ऐसा हो, लेकिन हो सकते हैं, क्योंकि सेम ग्रेड पे की नौकरी पे होना लाजिमी है। आप ऐसा नहीं कर सकते एक सेम ग्रेड पे की नौकरी छोड़ के
दूसरी सेम ग्रेड पे की नौकरी छोड़ दो। दूसरे बच्चों का भविष्य आप ख़राब नहीं कर सकते। आप हायर ग्रेड पे के लिए तैयार हो, बिल्कुल कोई मना नहीं करेगा, विभाग भी मना नहीं करेगा। आप कांस्टेबल से एसआई बनो, कांस्टेबल से डीएसपी बनो, सीओ बनो, जो भी आप में पीसीएस बनो, आप कुछ भी बन सकते हैं। लेकिन ये क्या है कि आप 2000 ग्रेड पे की नौकरी कर रहे हैं, 2000 ग्रेड पे की नौकरी दोबारा से ज्वाइन कर रहे हैं। तो पहले बच्चे की भी तुमने नौकरी खा ली और अब दूसरे बच्चे की भी नौकरी खा रहे हो तुम। तो दो नौकरियां तुम एक साथ खा रहे हो, वो भी एक ही। तो ये कोई इंसाफ़ी नहीं है। इस बात में विभाग भी इस बात को जानता है। तो विभाग भी इसमें शायद कोई एक्शन ले लेगा उसके प्रति। एक तो उसने बताया नहीं कि मेरा पेपर है, मेरी टाइपिंग है। सबसे बड़ी बात तो ये होती है कि एक दिन की सोचते हैं कि चलो छुट्टी लेके जाते हैं और टाइपिंग देके आ जाते हैं। तो ऐसे बहुत बच्चे थे जिनका यूपी पुलिस कांस्टेबल के, क्योंकि 3 से 4 बच्चे कांस्टेबल भी मुझे मिले थे, जिनमें से एक से मेरी बात हुई थी, उसने मुझे ये सब बातें बताई थी। तो देख सकते हैं 8 से 10 ये लगभग मेरी ही शिफ्ट में 12 से 15 बच्चे जो मेरे कॉन्टैक्ट में आए हैं वो कहीं ना कहीं सेलेक्ट थे। अब सोचो 240 बच्चे जो टोटल शिफ्ट में आते हैं, उसमें से 15 बच्चे तो ऑलरेडी सेलेक्टेड हैं। वो 240 तो ये फिक्स वाला है। इसकी परसेंटेज कितनी आएगी? 24 गुना 6 यानी कि 144। ठीक है, तो 144 बच्चों में से 15 से 20 बच्चे तो 15 बच्चे तो मुझे मिल गए, और भी होंगे ऐसे जो कहीं ना कहीं सिलेक्टेड होंगे। तो लगभग मान के चलो 100 से 120 बच्चे ही टाइपिंग में ऐसे हैं जिन्होंने फिक्स यही परीक्षा पास की है 2019 वाली। इसमें भी फेल भी हो रहे हैं। तो बहुत सारी बातें हैं जो अब मैंने, और भी बहुत सारे एग्ज़ाम हैं जो जैसे यूपी टीचर भर्ती थी 69,000 वाली, और तुम्हारी इसकी इलाहाबाद हाई कोर्ट आरओ की वैकेंसी भी 18-19 में पूरी हुई है इस बीच। और भी बहुत सारी वैकेंसियाँ यूपी पुलिस की कांस्टेबल की 3 वैकेंसी पूरी हुई हैं, एक ही पूरी नहीं है। और सबसे बड़ी बात यह है, मैं आप लोगों को एक जानकारी और देता हूँ कि जहाँ मैं रहता हूँ मेरे एरिए में 5, लगभग 5, हाँ 5 ही कह सकते हैं, 5 बच्चे तो टाइपिंग देने गए ही नहीं, क्योंकि उनका किसी न किसी परीक्षा में सिलेक्शन हो गया था। तो इसलिए ऐसे बहुत सारे बच्चे हैं, घबराने की ज़रूरत नहीं है। टाइपिंग अगर आप देने जा रहे हैं तो अच्छे से दो, बहुत आराम से आप टाइपिंग कर दोगे। अब नेक्स्ट फैक्टर क्या आएगा? अभ्यर्थियों का दस्तावेज परीक्षण में औसतन उत्तीर्ण होने की संभावना। देखो हमने अब शुरू से काउंट करते हैं। 9000 बच्चे टाइपिंग देने आए, 65% उसमें से पास हुए। कितने, सॉरी अटेंडेंस हुई 9 पंजे 45 और 9 छिक्की, सॉरी मिस्टेक हो रही है, 1 मिनट। ये 9000 बच्चे तो हमारे वो हैं जो प्रेजेंट रहे थे। प्रेजेंट कितने हैं? 9000। टाइपिंग क्वालिफाई करने वाले कितने हैं? 60%, यानी कि 5400। लगभग मैं हर जगह जोड़ूंगा क्योंकि आंकड़ा फिक्स नहीं है। 5400 बच्चे टाइपिंग क्वालिफाई कर दिए। उसके बाद डीवी की, डीवी की बात आती है, पीएचडी तो इसमें है नहीं क्योंकि मुझे एसआई का याद आ रहा है अपना, पीएचडी हुई थी उसमें। तो डीवी में देखो ऐसा होता है, कुछ बच्चे ऐसे होंगे जिनका जो CCC है वो नोटिफिकेशन के बाद का है, ग्रेजुएशन वो नोटिफिकेशन के बाद का है, 10th और 12th पास वाले बच्चे फ़ाइट में नहीं हैं। ये आप लोग भी जानते हैं कि जिनका ग्रेजुएशन कंप्लीट नहीं है वो बच्चे फ़ाइट में बिल्कुल नहीं हैं। इतनी भी कम कट ऑफ नहीं जाएगी कि बिल्कुल जो बच्चे हर कोई सेलेक्ट हो जाएगा, ये मान के चलो। तो इनमें कम से कम मैं मान के चल रहा हूँ 500 से 800 बच्चे ऐसे निकल जाएंगे जो टीवी में फेल होंगे। मेरा आंकड़ा ये है, मेरा पर्सनल पॉइंट ऑफ व्यू है कि जो फाइनल कट ऑफ बनेगा वो औसतन 4500 बच्चों पे बनना है। वैकेंसी कितनी है आपकी? 1403। इन 1403 वैकेंसी पे लगभग ये मान के चलो वही 3 से 4 कैंडिडेट एक सीट पर रिजर्व है। अब क्या होता है, अगर बच्चे 2016 वाले बच्चे अगर
पहले इस रिजल्ट से पहले, डीवी से पहले अगर वो भेज दिए जाते हैं अपनी जॉइनिंग पे, तो शायद 100-200 जितनी भी वैकेंसी हैं वो और कम हो जाएंगे बच्चे, क्योंकि जिसने पहले पास किया है वो शायद अब भी पास करेगा, तो वो भी कम हो जाएंगे, तो और कट ऑफ डाउन जाने की, या ये वाला जो आंकड़ा है ये और कम जाने की उम्मीद है। तो इस तरह से मेरा मानना ये है कि फाइनल कट ऑफ 4500 तक ही रह जाएगी। अब इन 4500 बच्चों में जो जनरल की कट ऑफ बनेगी वो मेरे ख्याल से, अभी देखो नॉर्मलाइजेशन की मैंने कहीं बात नहीं की, क्योंकि नॉर्मलाइजेशन के बारे में कोई नहीं जानता, मैं खुद भी नहीं जानता मेरे कितने नंबर हैं कितने नहीं हैं। मैं इसलिए अपने नंबरों की बिल्कुल भी डिस्कस नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि मुझे खुद नहीं पता कितने नंबर हैं मेरे। बस मेरा पास हुआ था, मैं टाइपिंग दे आया, टाइपिंग पास कराया, जितना मेरे हाथ में था मैंने वो कर लिया, जितना आपके हाथ में है आप भी करो। जनरल की कट ऑफ आई थिंक 70 प्लस माइनस ही रहेगी। ओबीसी की बात करें तो 68 प्लस माइनस आप लगा लेना। एससी एसटी की बात करें तो लगभग आपकी 62 से 65। ईडब्ल्यूएस की बात करें, अगर ईडब्ल्यूएस, क्योंकि ईडब्ल्यूएस भी हैं शायद इसमें, तो ईडब्ल्यूएस भी जनरल के अप्रोक्स ही रहेगी 70 प्लस माइनस। अब फीमेल की बात करें तो फीमेल की मेरिट आजकल बहुत दिमाग ख़राब कर रही है, तो उसका मैं एक्सपेक्ट करता हूँ आई थिंक 68 to 70 के बीच में, क्योंकि फाइनल मेरिट है तो कम जाने की उम्मीद है। तो इस तरह से, और एक्स सर्विसमैन बाकी जितनी भी हैं उनके बारे में भी मैं नहीं कह सकता कि क्या सिचुएशन उनकी बनेगी। तो मैंने जो अपना पॉइंट ऑफ व्यू रखा है वो यही है। इसके बाद मैं आप लोगों से एक छोटी सी चीज़ और पूछना चाहूँगा कि अगर आप लोग चाहते हैं, अगर आप लोग चाहते हैं कि मैं मैथ्स, रीजनिंग और हिंदी, ये 3 सब्जेक्ट, क्योंकि मेरे मेन सब्जेक्ट मैथ और रीजनिंग है और पार्ट टाइम मैं हिंदी भी पढ़ा लेता हूँ, ये 3 सब्जेक्ट मैं आराम से टीचिंग कर लेता हूँ। तो अगर आप चाहते हैं कि मैं इन सब्जेक्ट्स की वीडियोस आप लोगों के लिए लेके आऊँ, तो आप कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर लिखिए और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लेना, ताकि जैसे ही आपको कोई वीडियो मिले तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। अब इसके साथ साथ एक जानकारी और मैं आप लोगों को देना चाहूँगा, मैंने डेमो के लिए अपनी रीजनिंग की वीडियोस डाली हुई हैं। आप डेमो देख सकते हैं कि मैं किस तरह पढ़ाता हूँ, क्या मेरा कंटेंट है। कंटेंट में आपको कोई कमी नहीं लगेगी, चाहे यूपी SSS हो, UPSI हो, पैट हो, TET हो, कोई भी वनडे एग्ज़ाम हो, कंटेंट आपको लाजवाब मिलेगा, ये मेरी गारंटी है, क्योंकि मैंने 3-4 साल टीचिंग की है, तो मुझे पता है क्या एग्ज़ाम में आता है। और मैं खुद भी एग्ज़ाम देता हूँ, क्योंकि जो टीचर एग्ज़ाम देता है उसे पैटर्न का पता होता है, कैसा पैटर्न आ रहा है कैसा नहीं आ रहा है। तो मैं आप लोगों से ही ये बात पूछना चाहूँगा कि आप लोग क्या इंटरेस्टेड हैं मैथ और रीजनिंग की वीडियो या हिंदी के वीडियोज़ लेक्चर प्रोवाइड कराने के लिए। आप डेमो देख सकते हैं, पहले मेरी रीजनिंग की डेमो पड़ी हुई है 3-4, उसके बाद ही आप डिसाइड करना कि हाँ टीचर में दम है या नहीं है। जूनियर असिस्टेंट से घबराना नहीं है, फिर से एक बार रिपीट कर रहा हूँ, जूनियर असिस्टेंट से बिल्कुल भी नहीं घबराना है आपको। इसकी टाइपिंग निकलेगी, ज़रूर निकलेगी, ज़रूर निकलेगी। वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। थैंक यू दोस्तों। आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप से भी जुड़ सकते हैं, जिसका नंबर स्क्रीन पे स्क्रॉल हो रहा है। आप नंबर पे हाई लिख के और ऐड टू व्हाट्सएप ग्रुप मुझे मैसेज कर सकते हैं, तो मैं आप लोगों को व्हाट्सएप ग्रुप में भी ऐड कर लूँगा।